तो गाइज ये है मेरा नया कीबोर्ड जिसको मंगा लिया मैंने फ्लिपकार्ट से। तो गाइज लगता नहीं है कि इसमें कीबोर्ड है गाइज, साइज़ तो उतना ही लग रहा है, लेकिन चलिए इसे अनबॉक्स करके देखते हैं इसमें कीबोर्ड है नहीं। तो गाइज ये मंगा लिया मैंने अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट से, तो लगता है कि इसमें कीबोर्ड ही होगा। अगर देखते हैं कंपनी ने मेरे साथ कोई झोल तो नहीं किया है, कीबोर्ड है या कुछ और ही है। चलो इसको अनबॉक्स करके देखते हैं। तो गाइज लगता तो इसमें कीबोर्ड, गाइज देखिए मुझे लगता तो नहीं इसमें कीबोर्ड है, लेकिन इसमें कीबोर्ड ही है अंदर से। तो चलिए इसको हम अनबॉक्स करके देखते हैं, इसे टेस्ट करके देखते हैं। अब देखो मैं आपको टेस्ट करके था ये लिखता है कि नहीं। गाइज चल रहा है थोड़ा बहुत। तो लिटरली गाइज इसने पूरा मैंने इसके पूरे बटन को चेक कर लिया। गाइज फ्लिपकार्ट के लिए तो एक लाइक बनता है।